फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग जुहार जय माँ समलेई केनता अच्छन आपण मैंने आशा करछे माँ सबनेकर कृपार आपण मैंने बहुत भरे थे आमे भी बहुत भरे अच्छु मुझे चिंकी आपण मन को स्वागत करछे हमर यूट्यूब चैनल चिंकी.शिबांशी समलपुरी ब्लॉग के। तो आज दिन होचे मंगलवार आउ तारीख होचे 8 तारीख। तो एबे टाइम हो गला न 11 आउ मुझे गाधी गुधाकरी बुझे क्या कि आज बहुत लेट हो गला। आज ना काल ठानु पूरा बहुत काम पड़ुची घरे आउ मो नंदर बिहा भी पाखे पलि आसला न। तो घरे पूरा बहुत काम। तो माँ देखुन यहाँ बाहर सब नुड़ा मैंने घसली आजी थिला यहाँ देखुन आप देखी दूचे यहाँ खोलिकिना स्टैंड मैंने सब सफा कली देखी दूचे आप सब इटा देखुन खाली सफा आज सफा कर देखो यहाँ खुलिकिना मैंने सब इटा सफा कर रखीचे से स्टैंड या पे आनमी भितर सब सेटिंग करमी फिर तो खुलिकिना मैंने सब सफा कलु तापरे कपड़ा लता मैंने फिर सफा कलु। तो आज सब काम तो नहीं सारे नहीं हुए ना। तो आज सब काम मैंने सब काम धाम मैंने सब कलु बेले आज बहुत लेट हो गला गाधवारटा आउ मुझे सब जैसे रंधा बड़ा सब काम मैंने सब फिर स्टार्ट करदेमी आउ आज दिन टा केनता जे मुई तो आशा कर भगवान दयार आज दिन टा समस्त भल रही जो बोलिकी आज चलो देखामी आपण आज आम काना करमु जे आउ जिते मोर फैमिली फ्रेंड्स मैंने समस्त को बहुत बहुत धन्यवाद एत गुड़े सपोर्ट कर लगे एत गुड़े भल पार लगे आ जेन मैंने नुआ फ्रेंड्स अच्छा मैंने से भी मोर बहुत वेलकम आउ जेन मैंने फ्रेंड्स नहीं बन पार्ता फैमिली मेम्बर नहीं बन पार्ता आम भिडियो देखुन से मैंने जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करूँ आम यूट्यूब चैनल के आ पाखे घंटी बटन के दबी दूँ जेनता आम आसमु आपण नोटिफिकेशन पहुँची जावा आपण मैंने आम सब भिडियो देखिपारे। तो चलो जल्दी जल्दी सब काम लगी जिमा। इटा देखुन सेमी बसाई मैंने तार माने आज सेमी तरकारीटा हवा आउ देखुन इटा भाजी शाग बस अब आज आइटम आप जानी गले ना। तो आज आइटमटा है भाजी शाग दाल आमर सेमी तरकारी फिर भी देखुन हेतके सब काम सारा पर भी रंधा घरटा पड़ी फिर रंधा घर सेटिंग करवार अच्छे बहुत बहुत काम अच्छे आज। तो आप वीडियो के कंटिन्यू करूँ आज सब देखुन वीडियो मैंने एंजॉय करूँ। तो इटा हमें देखो मुझे इटा भाजी शाग रांधबार लगे तैयारी करुछे आ भाजी शाग रांधबी। खा माम को खाऊची पड़ती है ले पी दूजी नानी की नानी के ना खाऊ चंदा एक ए नानी का नाम नाम क्या था नाम मेरा नाम को क्या नाम आ रहा या हाँ खा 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 मतलब खा
माम कर माम हाँ मच्छू ना माम को जानसी रे कितना खाऊ से जे देखूं मम्मम छुनु माँ हाय मैं कहते भात खाई जल्दी देखो बोल कड़ी के बुझ का है ला देखो तो खावा तापर इटा भात वो देखिए खुआ सालू आ इटा खुरिकिना मजा धुआ सब चली छे आ माँ ट्यूबवेल नु पेन मारिक नौछना घर द्वार पूजा पूजी करुछन सब आजिर वीडियो आपण मन को केंता लगला सियोर कमेंट करके जनाबे आ भल लगी तो लाइक टे करदेवे शेयर करदेवे आपण मन फैमिली फ्रेंड्स मन संगे व्हाट्सएप फेसबुक रे आ सब्सक्राइब करवा के बिल्कुल नहीं भूलबे आ पाखे थिबा घंटी बटन के दबाई देबे जनता आमे आसमु आपण मन के पाखे नोटिफिकेशन पहुंची जिबा आ आपण माने देखि पारबे आ इन खोरिकिना माझे मुझे सालिया और बिजी रही गली कि से लगे आखि काଣା काଣା कली मुझे आपन को देखे नहीं पारिन से लगे आखि मुझे वीडियो नहीं देखिन तो सियोर आप मतामत मैंने देवे केनता लगला जे आइटा सब खोरिकिना माइस पूजा सारे घर द्वार फिर सेटिंग करसी मंडा मंडी केते सब अच्छे कितनी केते काम थिला तो आपन को देखिन एकला जन शूटिंग कर से स्टैंड रे भी टिके सुविधा नहीं हवा से लगी आउ ठीक अच्छे जनाबे केनता लगला आज वीडियो जे आउ काली तो मनंतर माटी पड़वा से लगी फिर बहुत तैयारी करवार अच्छे आउ आम सब वीडियो केनता कंटिन्यू करूथन सपोर्ट करूथन आपन को भल पाइबार दउथन आउ बहुत खुशी लागे से भल पाइबाटा देवार लगी आउ बाय बाय गुड नाइट स्वीट ड्रीम्स टेक केयर।